हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खर्राटे के ऊपर। बहुत से व्यक्तियों को सोते समय खर्राटे आते हैं। यह एक रोग है। क्यों होता है वो अगले वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में मैं इसकी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। इसकी 2 दवाइयाँ मेन हैं जिसको लेने से खर्राटे ठीक हो जाते हैं, पर इसकी कुछ कंडीशन है क्यों लेना है। पहली आती है लेमाइना माइनर, जो कि नाक बंद होने के कारण अगर किसी को खर्राटे आते हैं तो वो लें। इसकी 3x या 200 पोटेंशियम में लेना होगी। दूसरी आती है ओपियम। ये नाक और मुंह के भीतर की जो स्किन होती है उसके शिथिल होने के कारण जो खर्राटे आते हैं वो इससे दूर होते हैं। इसको 200 या 30 पोटेंशियम में लेना है। और अगर कुछ और पूछना हो तो वो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू।